स्वागत है आपका मेरे एक और मज़ेदार वीडियो में। तो आप देख पा रहे होंगे मेरे सामने ये होम थिएटर रखा हुआ है 2.1 का, और ये इसका बोर्ड है जो एकदम ओरिजिनल क्वालिटी का है। आप देख पा रहे होंगे इसका क्वालिटी, इसमें आप देख रहे होंगे कितने सारे कंपोनेंट यूज़ है। आजकल के बोर्ड में शायद ही इतने मिलेंगे, तो ये एकदम बढ़िया क्वालिटी का बोर्ड है। तो अभी मैं इसको चला के दिखाऊंगा इस बोर्ड को, और इस बोर्ड से हम ये दो 10-10 इंच के स्पीकर चला के दिखाएंगे। जो ये मेरा बॉक्स है इसको मैं हर वीडियो में चला के दिखाया हूँ। 5200 बोर्ड से भी चलाया है और 7294 बोर्ड से भी चलाया पर, लेकिन इतने छोटे बोर्ड से कभी नहीं चलाया। तो पहली बार आज चला के देखेंगे कि ये कैसा चलता है। बोर्ड अगर आपके बजट में है तो आप इसे ले सकते हैं और इससे बड़ी आसानी से दो 10-10 इंच के स्पीकर चला सकते हैं, या फिर 8 इंच के स्पीकर भी आप चला पाएंगे, वो आपकी मर्ज़ी है। तो फटाफट से इसको चला के देखते हैं कि ये कैसा चलता है। पर लेकिन उससे पहले मैं आपको इसका थोड़ा बोर्ड की क्वालिटी दिखाने की कोशिश करूँगा। इसका हीट सिंक देख पा रहे होंगे कितना बड़ा है, इसकी क्वालिटी देखिए। ये इसका ट्रांसफार्मर, और इसमें जो ये बूफर लगा था वो वाला बूफर मैं आपको दिखा देता हूँ। बूफर शायद उस साइड रखा हुआ है, 2 मिनट। ये इसका बूफर है जो इसके अंदर यूज़ था, ये भी एकदम A1 क्वालिटी का है। ये होम थिएटर इंटेक्स कंपनी का है, ये आप देख सकते हैं। ये इसका बोर्ड के बारे में मेंशन है और ये इसका ओम्स। तो फटाफट से इसको चला के देखते हैं। तो गाइस आप देख पा रहे होंगे ये चल रहा है। सो गाइस अभी आपने देख लिया कि ये कैसा चलता है। मुझे तो बहुत बढ़िया लगा। आप कमेंट करना आपको कैसा लगा ये बोर्ड। अगर आपको चाहिए तो आप ये बोर्ड परचेज़ कीजिए, ये बहुत अच्छा बोर्ड है। आप इससे आराम से 10 इंच स्पीकर चला सकते हैं। अभी मैं आपको इससे एक ट्विटर चला के दिखाऊंगा। जैसे कि बहुत बंदे ट्विटर लगाते होंगे तो उनका साउंड फटता होगा, तो अभी मैं आपको एक कैपेसिटर लगा के दिखाऊंगा ट्विटर में, जिससे कि एकदम बढ़िया साउंड आएगा और मिड क्वालिटी भी बढ़िया आएगी। तो आप देखिए। सो गाइस आप देख पा रहे होंगे हमने ये 3 इंच का स्पीकर अभी कनेक्ट किया है। इसमें आप देख रहे हो सिर्फ मिड आ रहा है। तो हमने इसमें जैसा जो कैपेसिटर यूज़ किया है वो कैपेसिटर आप देख पा रहे होंगे नीचे। तो मैं इस कैपेसिटर का वैल्यू मैं आपको बता दूंगा वीडियो में, तो वीडियो में बने रहे। तो गाइस आपने देखा होगा इसमें से सिर्फ मिड आ रहा था। तो हमने इसमें कैपेसिटर जो यूज़ किया ये है कैपेसिटर 10 UF का कैपेसिटर है ये। और आप इसमें 10 UF 50 वोल्ट तक के कैपेसिटर या फिर 250 वोल्ट तक के लगा सकते हो। वोल्टेज में कोई दिक्कत नहीं है, आप जितने वोल्ट का लगाओगे कोई दिक्कत नहीं आएगा। पर लेकिन 10 UF का आपको लगाना चाहिए। 50 वोल्ट से ऊपर लगाई 50 वोल्ट से ऊपर लगाएंगे तभी आपको एक अच्छा साउंड मिलेगा। अगर आपको सिर्फ ट्रेबल चाहिए इस स्पीकर से तो आप इस कैपेसिटर को यूज़ कर सकते हैं, इससे बहुत ज़बरदस्त ट्रेबल आएगा। तो मैं भी आपको लगा के दिखाऊँगा इसको कि ये कैसा चलता है, तो वीडियो में बने रहे। तो वैसे आप देख पा रहे होंगे इससे सिर्फ झनकार आ रहा है। तो गाइस आप देख रहे हो कितना अच्छा ट्रेबल इससे आ रहा है। तो हमने जो इसमें कैपेसिटर यूज़ किया है वो आप देखेंगे अभी नीचे। तो ये 155J का कैपेसिटर है हमारा। तो आप इसे लगा के बहुत अच्छा ट्रेबल ले सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपके लिए एक और मस्त वीडियो लेके आऊँगा। तब तक के लिए बाय बाय।